नमस्कार दोस्तों, ज्ञान की बातें यूट्यूब चैनल में मैं आपका स्वागत करता हूं। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं बिल्लियों के बारे में। बिल्ली सबसे ही अनोखा जानवर है। सबसे रहस्यमय जानवर अगर कोई है तो है बिल्ली। तो आइए जानते हैं बिल्ली के बारे में। आजकल घरों में बिल्लियों को पालतू जानवर के रूप में पाला जाता है, लेकिन यह कितना शुभ है या शुभ है, इसके बारे में कई धारणाएं हैं। कई लोगों के कई मत हैं, जिसके नारद पुराण के मुताबिक बिल्ली का घर में बार बार आना अशुभ माना गया है। यदि बिल्ली घर में आती है तो जरूर कुछ अशुभ होने वाला है, क्योंकि इससे नकारात्मक ऊर्जा का प्रतीक माना जाता है। दूसरा, पॉजिटिव एनर्जी का नाश करती है। बताया गया है जहां जहां बिल्ली जाती है वहां सकारात्मक ऊर्जा की हानि होती है। इसलिए तंत्र मंत्र की साधना करने वाले बिल्ली को काली शक्ति के प्रतीक के रूप में मानते हैं। यदि किसी घर में बिल्ली बार बार आती है तो उस घर में रहने वाले लोगों के स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव बना रहता है। तीसरा, समस्या लाती। माना जाता है कि बिल्ली घर में एक के बाद एक नई समस्या लाती है, जिस कारण घर का मुखिया तनाव में रहता है। चौथा, सावधान हो जाएं आप। अगर आपके घर में अचानक ही बिल्लियों का आना बढ़ गया है तो इसे सामान्य बात मानकर अनदेखी न करें। यह भविष्य में होने वाली घटना का संकेत है, इसलिए सावधान हो जाएं और इसको अनदेखी वाली बात या मुद्दा बिल्कुल न समझें। पांचवा, कब भाग जाती है पालतू बिल्ली। कुछ लोगों के यहाँ कोई अशुभ घटना होने पर बिल्लियों का आना बढ़ने के बजाय इनकी पालतू बिल्ली भी घर से भाग जाती है। इसका कारण यह है कि बिल्लियों की छठी इंद्री अधिक सक्रिय होती है, जिससे उन्हें पूर्वाभास हो जाता है आने वाली समस्या का, और परिणाम स्वरूप वह घर छोड़कर भाग जाती है। अगर आप इसी तरह के महत्वपूर्ण जानकारियाँ जानना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल ज्ञान की बातें को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।